और साथ नहीं, बहुत दर्दनाक हादसा जो है वो हुआ है। और कल तो हम लोगों ने जो वीडियो देखा, विजुअल्स जो देखे, जिस हिसाब से बाढ़ आया, लोग भाग रहे, हमको लगता है कि बिहार सरकार को जो है और निगरानी रखने की जरूरत है और सब लोगों को सतर्क होने की जरूरत है। बिहार में भी जो है आशंका है कि गंडक नदी वगैरह में जो है इसका प्रभाव जो है पड़ेगा, तो हम लोग सब लोग जो है अलर्ट रहें, ज्यादा बेहतर है। सर